हे गाइस, माय नेम इज़ श्रेया एंड वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी एंड द कोड। आज के वीडियो में मैं आपके साथ एलन ट्रूमन का द ब्लो ब्रश का रिव्यू, डेमो एंड ऑब्जर्वेशंस शेयर करने वाली हूँ। तो ये प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से इस बॉक्स में आता है एंड आई एम गोइंग टू रिव्यू द होल प्रोडक्ट एंड आई विल शो यू हाउ आई स्ट्रेटन माई हेयर यूजिंग दिस वन। तो ये एक ब्लो ड्राई ब्रश है विच इज़ सिमिलर टू जो सैलॉन्स में ब्लो ड्राई करते हैं हेयर को टू मेक देम स्ट्रेटर। तो दिस इज़ द सेम कॉन्सेप्ट बट सैलॉन में एक प्रोफेशनल लेवल पे वो चीज़ की जाती है वेयर दे यूज़ अ कोम एंड अ वेरी हाई स्पीड हेयर ड्रायर एंड उससे पुल कर के हेयर को स्ट्रेट करते हैं। तो ये वाला जो प्रोडक्ट है इट इज़ फॉर नोवाइस पीपल लाइक अस, जिनको यूज़ करते नहीं आता है वो टेक्निक, उनके लिए ये ब्रश काफ़ी अच्छा है। तो आज के वीडियो में मैं पूरा रिव्यू आपके साथ इसका शेयर करने वाली हूँ। सो या लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। बिफोर वी बिगिन, मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर लिया है, यू हिट द बेल नोटिफिकेशन एंड यू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। एंड नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले इसके पैकेजिंग के बारे में बात करते हैं। दिस इज़ हाउ द बॉक्स कम्स इन। ये इतना बड़ा पैकेज में आता है, कार्डबोर्ड बॉक्स में है और इसमें थोड़े बहुत डिटेल्स मैंशनड है इसके बारे में। पीछे यहाँ थोड़े बहुत डिटेल्स मैंशनड है। इसका जो प्राइस है वो 3499 रुपीज़ है। मैंने इसको नायका से या अमेज़ॉन से डिस्काउंट में ख़रीदा था, तो मुझे करीब 2400 या 2500 का पड़ा था, लाइक 1000 रुपीज़ लेस। ऑब्वियसली मैं इसका लिंक ख़रीदने का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। लेट्स जस्ट ओपन द प्रोडक्ट। ओपन करने पे इसके साथ एक मैनुअल आता है, इसमें सब कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं कि आपको इसको कैसे यूज़ करना है, ऑल ऑफ दैट। सो दिस इज़ हाउ द ब्रश लुक्स लाइक। दिस इज़ द एलन ट्रूमन ब्लो ब्रश एंड आज की वीडियो में मैं यही आपके साथ पूरा रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। इसमें 3-4 कलर अवेलेबल है, ब्लू, ग्रीन, पिंक एंड आई थिंक ब्लैक। सिर्फ ग्रीन वाला ही अवेलेबल था नायका पे व्हेन इट वाज ऑन डिस्काउंट। तो फिर मैंने आई जस्ट डिडंट बी पिकी अबाउट द कलर, तो मैंने सीधे ये वाला ख़रीद लिया। तो ये वाला ब्रश जो है ये इतने बड़े साइज़ का है, आप मेरे फेस से कंपेयर कर सकते हो कि इसका साइज़ कितना है। तो इसमें ऐसे पतले वाले ब्रिसल्स लगे हुए हैं अंदर की तरफ, और बाहर की तरफ नॉर्मल वाले ब्रिसल्स हैं। तो ये काफ़ी हद तक कोम की तरह है, और ये वाले जो छोटे ब्रिसल्स हैं दैट इज़ एग्जैक्टली जो सैलॉन में यूज़ होता है ब्रश फॉर द ब्लो ड्राई इफेक्ट। अब इसमें यहाँ पे सेटिंग्स हैं लो, मीडियम और हाई। तो ये ऐसे नीचे का जो बैरल है उसको ऐसे मूव करके ये आप ऑन ऑफ कर सकते हो। एंड लो, मीडियम, हाई सेटिंग्स है। मेरे लिए लो और मीडियम काम नहीं करता, आई हैव टू यूज़ दी हाई सेटिंग्स क्योंकि मेरे बाल बहुत कर्ली हैं। तो या लेट्स गेट स्टार्टेड विद द डेमो नाउ। इसका एक प्रॉब्लम है कि इसमें इन्होंने लिखा नहीं है कि ये कितने टेम्परेचर को अचीव करता है। सो आई डोंट हैव डिटेल्स अबाउट दैट, बट इसमें बस इतना लिखा हुआ है कि ये 1000 वाट यूज़ करता है। सो या लेट्स गेट स्टार्टेड विद द डेमो। तो जैसे ही मैंने इसको प्लग इन किया, ये ऑलरेडी बटन ग्लो होने लगता है ब्लू कलर का। सॉरी, बटन नहीं, लाइट। ये ग्लो होने लगता है ब्लू कलर का। एंड इसको ऑन करने पे ये कुछ बहुत लाउड वैक्यूम क्लीनर की तरह आवाज़ करता है ये। तो ये इसके 3 सेटिंग्स हैं, ये मीडियम है, ये हाई है। तो मैंने मेरे बाल सेक्शन कर लिए हैं एंड एज़ यू कैन सी मेरे बाल 50% डैम्प है, इनफैक्ट थोड़े ज़्यादा डैम्प है। तो आई एम जस्ट गोइंग टू स्टार्ट यूजिंग द ब्रश नाउ। आई हैव जस्ट कोम थ्रू द सेक्शंस ताकि बहुत ज़्यादा बड़े नॉट्स ना हो मेरे बाल में, क्योंकि फिर वो ब्लो ड्राई ब्रश में फंसता है। तो फर्स्ट यू वांट टू मेक श्योर कि आपने कोम कर लिया है अपने सेक्शंस एंड देन वील जस्ट स्टार्ट यूजिंग द ब्रश। तो आई एम जस्ट गोइंग टू टर्न इट on to high. तो आप देख सकते हो दिस इज़ हाउ इट वर्क्स। मैं जस्ट आपको एक बार दिखाना चाहती हूँ कि इसका प्रोसेस कैसा है करने का। तो ये जो बैरल है ना, इसको आप नीचे से पकड़ के यू हैव टू मूव दिस अराउंड योर हेयर सो दैट द हेयर रैप्स अराउंड दिस एरिया। तो मैं एक सेक्शन पे करके दिखाती हूँ, जैसे मैं इस पे करके दिखा रही थी। तो ऑल आई डू इज़ आई जस्ट ग्रैब द हेयर लाइक दिस
and I start going in circular motion. Okay, and then you pull it outwards, and this is the process that you keep repeating. इसीलिए यहाँ पे मतलब छोटे सेक्शंस करके काम चल जाता है. आप ये सेम चीज़ बड़े सेक्शंस पे भी कर सकते हो. इट इज़ योर चॉइस. एंड कभी डिपेंडिंग ऑन माई कंफर्ट, कभी मैं इसको बाहर की तरफ रोल करती हूँ और कभी मैं बाल के नीचे रख के इसको अंदर की तरफ फोल्ड करती हूँ. Okay, so depending on your comfort level you can do that. So yeah, I'm going to like do this for my entire hair and then I'll come back. So guys, I've almost like done with the blow dry, and the overall time that it took me was around 20 to 25 minutes. And of course I hope कि ये demo आपको helpful रहा हो. कुछ observations है मेरे, या we can call it pros and the cons. So let's conclude this video by discussing that. प्रॉस, सबसे पहले इट इज़ प्रिटी ईजी टू यूज़. आपको एक या दो बार का प्रैक्टिस लगेगा. जब आप एक दो बार वॉन्ड को इस बैरल को प्रॉपरली घुमाना सीख जाओ ना ऐसे, तो ये बहुत जल्दी होता है. अगर आपके बाल पतले हैं तो आपको हार्डली 15 मिनट लगेंगे, क्योंकि इसका बैरल बहुत चौड़ा है, तो एक बार में बहुत सारे बाल एक साथ आके स्ट्रेट हो जाते हैं. इसमें 3 टेम्परेचर सेटिंग्स हैं. मेरे बाल काफ़ी करली हैं, उसके बावजूद ये काफ़ी इजीली इनको 20 मिनट्स 25 मिनट्स में कर देता है स्ट्रेट. सो नॉट बैड. ब्लो ड्राई का जो रिज़ल्ट है वो हमेशा ऐसे पिन स्ट्रेट हेयर नहीं रहते हैं, थोड़े से वॉल्यूमनाइज्ड हेयर रहते हैं. तो आप देख सकते हो कि मेरे एकदम फ्लैट स्ट्रेट बाल नहीं दिख रहे, थोड़े से पूफी दिख रहे हैं. एंड ब्लो ड्राई से उसी टाइप का रिज़ल्ट आपको मिलता है. अगर आपको बिल्कुल ही पिन स्ट्रेट हेयर चाहिए तो मे बी इसके ऊपर गो विथ द फ्लैट आयरन वंस इफ़ यू फील लाइक. आई यूजुअली डोंट. ओके, देन अपार्ट फ्रॉम दैट मेरे इस पूरे प्रोसेस में बाल बहुत कम झड़ते हैं, क्योंकि छोटे सेक्शंस में मैं हमेशा कोम करके फिर इसको यूज़ करती हूँ. और गीले बालों में सिंस बालों में थोड़ा बहुत लीव इन कंडीशनर रहता है तो कोम बहुत इजीली हो जाती है, तो बाल बहुत कम टूटते हैं. एंड इसका टेम्परेचर भी सही है, मतलब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं है, बहुत हर्ट नहीं करता ये. स्कैल्प के ऊपर गर्म फील नहीं होता. आपने देखा ना, मैंने डेमो के लिए लिटरली यहाँ से ऐसे करके बाल उठाए थे एंड आई वॉज एबल टू डू दैट, क्योंकि ये गर्म फील नहीं होता है स्कैल्प के ऊपर, विच इज़ सो गुड. एंड दैट इज़ द रीज़न कि ये पूरा रूट से स्ट्रेटनिंग करता है, नॉट जस्ट फ्रॉम द लेंथ ऑफ द हेयर. तो ये सब मुझे चीज़ें बहुत अच्छी लगी. प्राइस पॉइंट भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा. 2499 रुपीज़ में मैंने ये ख़रीदा था डिस्काउंट में, तो मुझे ऐसा लगता है ये टूल काफ़ी अच्छा है. ट्रैवलिंग के लिए थोड़ा सा बल्की है बट इट इज़ स्टिल ओके. अब बात करते हैं कॉन्स की. तो सबसे पहला कॉन मेरे लिए ये है कि मुझे थोड़े टेक्निकल डिटेल्स पता करना पसंद है, लाइक इसका टेम्परेचर कितना जाता है. आई नीड टू नो दैट. बट सिंस इसमें मेंशन नहीं है तो हर बार आपको हीट प्रोटेक्टेंट तो लगाना ही है अपने बाल बचाने के लिए, एंड यू कैन प्रोसीड विद दैट. द सेकेंड थिंग इज़, थोड़ा कभी कभी जब व्हेन आई एम फिज़िकली टायर्ड, अगर मैं बहुत थक गई हूँ कुछ काम करके घर का एंड मेरे में उतनी एनर्जी नहीं है, तो ये बैरल को जो खींचने में आपको थोड़ा शोल्डर में स्ट्रेंथ चाहिए, तो थोड़ा सा आर्म स्ट्रेंथ लगता है इस डिवाइस को यूज़ करने के लिए. तो अगर आप बहुत ही नाजुक से हो और अगर आपके हाथ या शोल्डर्स में उतना स्ट्रेंथ नहीं है इस बैरल को पुल करने के लिए, तो आप बिल्कुल मत खरीदो, बिकॉज इसमें थोड़ा फिजिकल स्ट्रेंथ लगता है यूज़ करने के लिए. आई एम जस्ट बीइंग वेरी ट्रांसपेरेंट. आई एम नॉट सेइंग कि इट्स अ वेरी हैवी या ऐसे कुछ. बहुत ही हल्का है, बहुत हल्का है ये. बट तभी भी वो जो प्रोसेस है ना, जब आपके बाल उसमें फंसते हैं और आप खींचते हो,
तो लगता है थोड़ा स्ट्रेंथ लगता है यूज़ करने के लिए। देन इसको क्लीन करने में बहुत टाइम लगता है क्योंकि बाल उसमें पूरे गोल होके अटक जाते हैं, तो वो मुझे एक कंसर्न लगता है। बट इसके अलावा कोई मेजर कंसर्न्स है नहीं। बट हाँ, अगर ह्यूमिडिटी रहती है, वेदर में अगर बहुत ह्यूमिडिटी है तो मेरे बाल बहुत जल्दी पूफी हो जाते हैं। अगर ह्यूमिड नहीं है, इफ़ इट इज़ लाइक थोड़ा समर एंड विंटर सीज़न है, तो मेरे बाल स्ट्रेट रहते हैं टिल द नेक्स्ट शैम्पू वॉश। बट अगर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है ना, तो मेरे बाल जल्दी कर्ली और वापस पूफी हो जाते हैं। नॉट कर्ली बट वेवी कह सकते हो, वेवी एंड पूफी हो जाते हैं। So yeah, those were all the observations, those were the pros and cons. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा and you can like take a judgment of your own if you want to purchase this product or not. I'm pretty happy with it क्योंकि मेरा काम बहुत जल्दी हो जाता है। मेरे बाल वैसे भी सूखने में बहुत टाइम लगता है, और अगर मुझे सूखने के साथ स्ट्रेटनिंग मिल रही है within 20 minutes which is almost equal to me diffusing my hair, क्योंकि अगर मैं कर्ल्स रखती हूँ, मतलब अगर मैं कर्ल्स रखना चाहती हूँ तो मैं कर्ल के प्रोडक्ट्स यूज़ करके देन आई यूज़ अ डिफ्यूज़र में भी मेरे बाल सूखने को करीब 20-25 मिनट लग ही जाते हैं। तो इट्स लाइक ऑलमोस्ट द सेम टाइम दैट आई एम गिविंग फॉर डिफ्यूज़र एज़ कम्पेयर टू दिस। तो मुझे लगता है कि हाँ, इससे मुझे एक ऑप्शन मिलता है कभी कभी स्ट्रेटन करने का। So I like this product and I recommend it, and I definitely rate this to around 9 out of 10. मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, and the way it works is just amazing. So yeah, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Also please subscribe to my channel, hit the bell notification and follow me on Instagram, and I will see you very soon in my next video. Bye.